हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? आई होप कि ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे ब्लॉग पर। तो आज जा रहे थे हम सुबह कसोल नेचर पार्क और साथ में जा रहे थे मेरे हस्बैंड भी, मेरी जेठानी और एरिन एवी, साथ में मेरी ननद और जा रही थी स्पर्श। तो बहुत ही एक्साइटेड थे आज बच्चे घूमने के लिए, क्योंकि इनका ये प्लानिंग थी कि हमें घूमने जाना है, क्योंकि हमारे हॉलीडेज़ भी ख़त्म होने वाले हैं। तो हमें कहीं नहीं लेकर गए। तो इनकी प्लानिंग पे हम जा रहे थे आज कसोल नेचर पार्क, क्योंकि मॉल वाले नेचर पार्क में तो कितने टाइम चले गए हैं और बवेली वाले नेचर पार्क में भी गए थे। तो इस बार दी की प्लानिंग भी यही थी कि हमें जाना है। तो दी तो अपने ही घर थे जिया में, तो दी को हमने वहीं से पिक करना था। तो ये बैठ गए हम सभी गाड़ी में। तो एरिन भी बहुत ही ज़्यादा खुश था और साथ में सावी भी और एवी भी कि हम घूमने जा रहे हैं, क्योंकि इन्हें टीचर्स से भी डर लगता है। डर तो क्या, बट बताने में होता है कि हम कहीं गए घूमने के लिए। तो हम ये रास्ते में रुके, तो हम चाय लेकर गए थे और सबने चाय पी। तो उसके बाद हम चल पड़े हैं। तो ये पहुंच गए हम कसोल नेचर पार्क। और तो ये जा रहे हैं हम अंदर, क्योंकि कार को तो हमने पीछे पार्क कर दिया था और उसके बाद बाकी तो सब आगे ही चले गए थे। तो मैं और मेरी जेठानी आ रहे थे पीछे से और बच्चे तो सबसे पहले ही भाग गए थे और बहुत ही ज़्यादा खुश थे। तो दी ने डाला था मैट भी साथ में, तो बैठने के लिए, क्योंकि दी सोच रहे थे कि बारिश हुई है पिछले दिन, क्या पता गीला भी हो सकता है। तो इसी वजह से दी ने पूरा इंतज़ाम करके रखा था और खाना भी दी ने बनाया था। तो खाने में थी मिक्स वेज, चपाती और अचार। तो बच्चों को भी बहुत ज़्यादा भूख लगी थी। घर से भी ये खा कर गए थे, बट बहुत ही जल्दी इन्हें भी भूख लगी थी बहुत ही ज़्यादा। तो साथ में दी भी ब्लॉगिंग कर रहे थे। तो साथ में मेरी ब्लॉगिंग भी चली थी और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा भूख लगी थी, स्पेशली एरिन को। तो खाना खाने के बाद चल पड़ी थी हमारी मस्ती। तो खाने के बाद तो थोड़ी देर बैठे रहे सभी मैट पर। तो उसके बाद हमने लगाए पाटू। तो दी ने कहा था कि लगाने हैं और बहुत ही ज़्यादा खुश भी थे और एक्साइटेड थे सभी कि हमें सब ने पाटू लगाने हैं। तो साथ में साबी ने और एवी ने भी लगाए। तो पहले तो इन्होंने नहीं लगाए, क्योंकि ये गए थे झूला झूलने के लिए, तो ये इसी में ही व्यस्त थे। बट बाद में साबी और एवी ने भी लगाए, तो बहुत ही प्यारी लग रही थी साबी और एवी। तो थोड़ी देर हमने वीडियो शूट किया और बहुत सारे पिक क्लिक करवाए। ये है हमारी क्यूट सी हैबी
जो बहुत ही ज़्यादा खुश थी। और जो ये इसकी ज्वेलरी थी तो बहुत ही अच्छी लग रही थी और बड़ी प्यारी लग रही थी, क्यूट सी। और साथ में साबिया भी बहुत अच्छी लग रही थी। तो बहुत ही ज़्यादा फ़ोटो क्लिक करवाए। और ये थे जो आंटी जो इन्होंने कहा था कि लगा लो पाटो, तो हमने तो कहा इन्हीं से ही कि हम भी यहीं के ही हैं तो इनके साथ हमने भी बहुत सारे गप्पे मारे। तो इसके बाद लास्ट में दी ने भी लगाए पाटो, क्योंकि लास्ट में हमने बोला कि आप भी लगाओ, तो दी भी लगा रहे थे। तो उसके बाद हमने ये फ़ोटो क्लिक करवाए, मैंने और मेरी जेठानी ने, और साथ में साबी के साथ, सबके साथ। ये है सावी, तो सावी के साथ हमने भी फ़ोटो क्लिक करवाए और ख़ुद भी बहुत ज़्यादा फ़ोटो क्लिक किए। तो कितना ज़्यादा टाइम हमने फ़ोटो क्लिक करवाने में। तो उसके बाद हमने झूला झूला सबने, चारों ने, पांचों ने। तो शाम का टाइम भी होने वाला था और ठंड भी लग रही थी बहुत ज़्यादा, तो हमें निकलना भी था उसके बाद घर। और उसके बाद दी भी कह रहे थे कि हमें टाइम से निकलना है। तो उसके बाद हम चले गए थे आगे वाले एरिया में, क्योंकि पूरा पार्क तो हम घूमे नहीं थे। तो उसके बाद घूमने के बाद तो अब थक भी चुके थे, मौसम भी ठंडा हो गया था और सूरज भी ढल चुका था, तो उस वजह से ज़्यादा ठंड हो रही थी। तो अब चल पड़े हैं हम घर। बच्चे भी बहुत खुश हो रहे थे कि पूरा एंजॉय किया। लास्ट में इन्होंने एक और पिक क्लिक करवाई और हम तो चल पड़े थे आगे ही। और मेरे हस्बैंड को आया था किसी का फ़ोन, तो इन्हें तो इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा जल्दी लगी हुई थी, क्योंकि हमें टाइम से घर जाना है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करें। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय।